A few moments later. मेरे लाल, मेरे पीले, मेरे हरे, ये ले काढ़ा पी ले बेटा, तू अच्छा हो जाएगा, ऐसे अच्छा हो जाएगा। पीता हो। क्या है ये इतना कड़वा? रुक रुक, ये मास्क भी पहन ले। पहनता हो यार। मुंह पे लगा ले, मुंह पे लगा। हाँ हाँ पहन रहा हूँ यार। अच्छा अच्छा सुन सुन, ये ग्लव्स भी पहन ले। हाँ ये ले, तेरे लिए बहुत अच्छा होगा, तू ऐसे सुरक्षित हो जाएगा। लगाता हूँ, अब यही बचा था लाइफ में। ये पहन के गेम कैसे खेलूंगा मैं? A few moments later. बेटा एक काम करना, सैनिटाइजर भी पी ले, वहां रखा है, ठीक है? हाँ। हे भगवान, अनर्थ हो गया, क्या कर दिया तूने? कितने बार बोला है अपशगुन हो गया। क्या हुआ मम्मा? इतने टेंशन में क्यों हो आप? कुछ नहीं, जो होना था वो तो हो गया। बहुत जी घबरा रहा है मेरा। एक बात बता, कल तूने क्या क्या किया था? मैंने कल वही किया था जो पूरी जिंदगी करते आ रही हूँ। खाओ पियो और सो जाओ। पर हाँ मम्मी, कल तो नहाई भी थी मैं। नहाइए तो क्या नगर में ढिंढोरा पिटवाऊं? और आप कहाँ जा रहे हो? हाँ मैं तो अपने काम से जा रहा हूँ। क्यों, क्या हुआ? अब आपका काम सफल नहीं होने वाला है। क्यों मेरा काम सफल नहीं होगा? आपकी महारानी छीन कर जो बैठी है, और तुझे कितने बार बोला है कि मंगलवार को नाखून काटना अपशगुन होता है, पर तू तो अपने भेड़िए जैसे नाखून मंगलवार को ही काटती है। मम्मी ऐसा कुछ नहीं होता। किसने कहा ये सब आपसे? कुछ नहीं होगा, जो होना था वो तो हो गया। अब तुझे कोरोना हो गया, अब तुझे सिर्फ बाबा का तावीज बचा सकता है। अभी जाकर बाबा का तावीज लेकर आती हूँ। मम्मी किसने बोला नाखून काटने से कोरोना होता है? नाखून काटने से कोरोना नहीं होता। तू चुप रह, मैं अभी जाके बाबा से तावीज लेकर आती हूँ, कुछ बोल मत तू। अरे मम्मी मेरी बात तो सुनो। मम्मी मम्मी बहुत कफ हो रहा है मम्मी, मुझसे बोले भी नहीं जा रहा। बेटा कुछ नहीं होगा, जाके सो जा, ठीक है? 24 hours later. मम्मी मुझे फीवर जैसा लग रहा है, प्लीज मेरा टेम्परेचर चेक कर दो ना, सिर भी बहुत दुख रहा है। बेटा कुछ नहीं होगा, जाके सो जा, ठीक है? 2 days later. मम्मी सांस नहीं ली जा रही। मम्मी बेटा कुछ नहीं होगा, जाके सो जा। 3 days later. मम्मी मेरे रिपोर्ट्स आ गए, I'm कोरोना पॉजिटिव। क्या करूं अभी मैं? बेटा कुछ नहीं होगा, लाइफ में पॉजिटिव रहना बहुत अच्छी बात है। जाके सो जा, ठीक है?
A few moments later. मम्मी जरा पानी ला कर देना। पानी नहीं, तुझे तो पिज्जा और कोल्ड ड्रिंक ला के लेती हूँ। हम इधर पागल जैसे पूरे दिन घर बैठे रहते हो, तू बाहर घूमते रहता है। तू दीपक कलाल की औलाद है ना, जो कोरोना बोलेगा ये बाहर आ जाएगा तो मैं मास्क पहन लूंगा, वरना मुझे दीपक कलाल हो जाएगा। अक्कल नाम की कोई चीज नहीं है। अरे मम्मी नहीं जाऊंगा यार बाहर, चिल्लाया मत करो यार, पूरे दिन चिल्लाती रहती है यार। नहीं करूंगा, नहीं जाऊंगा यार। लो हाँ, घर बैठ के भी तू क्या करता है? टिकटॉक में सारे दिन मुजरा करता है, मेरी साड़ियां पहन के मुजरा करता है। एक तो तेरा बाप मुझे साड़ी लेकर देता नहीं है, ऊपर से जितनी साड़ियां उनको तू पहनकर मुजरा कर। नहीं बनाऊंगा मम्मी टिकटॉक यार, चिल्लाया मत करो यार। लो यार छोड़ दूंगा यार। देख चिंटिया, मैं अभी से ही बता रही हूँ, अगर तुझे कोरोना हुआ ना, मैं तुझे घर से बाहर निकाल दूंगी, तू रहेगा नहीं इस दुनिया में। बोल रही हूँ मैं अभी से। हाँ मम्मी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, डरो मत। Hey guys, I hope you like the video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, and please don't forget to subscribe my channel, and thank you for watching. Bye.